हेलो गैस, ये आपका गोदरेज कंपनी का फ्रिज है, सिंगल डोर। देखिए, इसका आपका थर्मास्टेट का प्रॉब्लम था, रिले का भी प्रॉब्लम था। अभी हम लोग इसको बढ़िया से खोल चुके हैं। खोलने के बाद इसको रिले भी लगा चुके हैं, नया रिले ओवरलोड और 6 का कैपेसिटर लगाने के बाद अभी इसको भी बढ़िया तरीके से लगा चुके हैं। अभी लगाने के बाद अभी हम लोग थर्मास्टेट का देखिए बढ़िया से लग चुका है। लगने के बाद अभी रिले को कंप्रेसर लगा दिया। अभी थर्मास्टेट को अभी क्या करेंगे, हम लोग अभी डायरेक्ट लगा देंगे। अभी डायरेक्ट लगाने के बाद अभी देखिए वहाँ पे क्लिप को बढ़िया से टाइट करते रहे। अब देखिए फ्रिज को ऑन करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए।